بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دینے فرما دینے اللہ دے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثة الا من صدقة جارية او علم ينفعوا به او ولد صالح يدعو فرمایا کائنات دے لوگو جڑا بندہ دنیا تو جناب پردہ کر دے نا دنیا تو جناب جان دے نا اللہ اکبر نیکیاں والا سلسلہ بند گو جان دے نا نیکیاں والا دروازہ بند گو جان دے نا تمام عمل کرن والا جناب انداز ختم ہو جاندے نا مگر تین ایسیاں نیکیاں نے تین ایسے کام نے تین ایسے ذریعے نے اگر اونا تے عمل کر دا گیا اینا اللہ خو اکبر انہوں قبر دے اندر بھی ادا ثواب پہنچے گا قبر دے اندر بھی اجر پہنچے گا نا اللہ خو اکبر پہلا ذریعہ پہلا کام پہلا انداز فرمایا الا من صدقت جاریہ اپنے ہاتھ دنال صدقہ کر دریا اپنے ہاتھ دنال رب دے جناب رستے دے اندر مال خرچ کر دریا کدی مسجد بنوا دیتی کدی مدرسہ بنا دیتا کئیاں بچیاں نو طالب علماں نو قرآن دی ضرورت قرآن لے کے دے دیتا اینا حدیث دی ضرورت اینا حدیث لے کے دے دیتی ہے نا درخت لگوا دیتا ہے نا جدو تک لوگ او دی چھان دے نیچے بیٹھن گے انو اجر ملدا رہے گا اللہ اکبر ایتھے ہی بس نہیں رستہ بنوا دیتا ہے مسافر خانہ بنوا دیتا ہے نا غریباں اگر کوئی غریب بندہ جھونپڑی دے اندر زندگی بسر کر رہے ہے انو گھر بنوا دیتا ہے نا اللہ اکبر اللہ اینج نیکیاں کردا پیا اینا اگر ویر ماڑا ہے ویر دی مدد کر دینا ویر دی ہیلپ کر دینا ویر دے بچیاں دیاں ضرورتاں پوریاں کر دینا قبر دے اندر اینوں ثواب پہنچدا رہے گا اللہ اکبر اللہ بہن ماڑی اینا بہن دیاں جناب ضرورتاں پوریاں کر دینا اللہ اکبر رشتے دار ماڑے نے رشتے داراں دے نال نیکیاں کردا گیا اے اللہ اکبر اے نیکیاں چھوٹیاں چھوٹیاں کردیاں صدقہ جاریہ کردیاں کردیاں دنیا تو گیا اے نا اللہ اکبر شیطان روکے گا شیطان کہے گا او بندیا کی کردا پیاں اے نا مال مک جائے گا دولتاں مک جان گیاں رحمان آوازاں دے گا او میرے بندے شیطان دی گل نہ منی شیطان دی گل نہ منی اگر اپنے ہاتھ دے نال دنیا تے صدقہ جاریہ کر دیاں الا من صدقت جاریہ تو صدقہ کریں گا کل نفس ذائقت الموت موت آن کو بعد تو قبر دے اندر آپ ہی جائیں گا تیری قبر دے اندر اجر پہنچانا تیری قبر دے اندر عسال ثواب پہنچانا تیری قبر دے اندر نیکیاں پہنچانا تو صدقہ کر کے آئے نیکیاں پہنچانا میں رب دی ذمہ داری اے اللہ اکبر اللہ حضرات دی وقار اسے حدیث دا دوسرا جوہر فرمایا کائنات دے لوگو او علم ينفع به ایسا علم جڑا دنیا نو جناب سکھا کر کے گیا اے نا فائدہ مند علم اللہ اکبر کنج دا علم اے حلال علم جائز علم اے نہیں کہ جناب کالا علم سکھا دینا
काले मंत्र सिखा देने एदा फायदा फायदा किदा होएगा। अल्लाह अकबर अल्लाह फरमाया ऐसा इलम जिदे नाल दुनिया मगरों फायदा उठांदी रही है ना। अल्लाह अकबर कुरान पड़गांदा रहा है, नबी दा फरमान पड़गांदा रहा है। अल्लाह अकबर बल्ली गो अन्नी वलों आया, एक आयत सुनिए लोगों नु तबलीग करदा रहा है, एक मेरे पैगंबर दा फरमान सुनिया ना लोगां तक पहुंचांदा रहा है। मिसाल दे तौर क्या अंदाज हदीस सुनी है, अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलातु सलाम ने इरशाद फरमाया, भाई सूरह अल फातिहा शिफा है, सूरह अल फातिहा पढ़िया करो। इन्हें जनाब खुद भी अमल कीते, लोगों नू भी दसे है। जिदो तक लोग इस हदीस ते इस बात ते अमल करनगे इनु कबर दे अंदर सवाब पहुंचदा रहेगा। भाई सूरह अल बकरा इदी आखरी दो आयात इन्हां दी तिलावत करिया कर। तिलावत करना तेरा काम है, तेरी जिंदगी नू बदलना रब दा काम है। हुण जिन्ने जिन्ने सुने अमल करना शुरू कर दिते, ये दुनिया तो चला गई है ते सवाब इनू मिलता पे है। फिर जनाब कुरान दा इलम ने लोगों नू पढ़ाया सिखाया, ये ते दीन दी बात है ना, दुनिया दी बात कर लीए। किसे बंदे ने अपने बच्चियां वास्ते इनू क्या यार मैनू कोई हुनर सिखा दे, इन्हें हुनर सिखाए। जिदो तक ओ हुनर ते जनाब अपने बच्चियां दा पेट पालदा रहेगा, कबर दे अंदर इनू सवाब इसाले सवाब पहुंचदा रहेगा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। तीसरा अंदाज इस हदीस दा तीसरा जो सुनना, फरमाया औवला दिन सालिगिन यदउ लगो, फरमाया नेक औलाद छोड़ के गया है, नेक औलाद अपने पीछे छोड़ के गया है ना। नेक औलाद कोई भी नेकी वाला अमल करेगी, एक कबर दे अंदर गए ए मट्टी दे नीचे गए, इनू सवाब अपने बच्चियां दी नेक तरबियत करिया करो। अपने बच्चियां नू कुरान पढ़ाइए, नमाज सिखाइए, हदीस सिखाइए, जिदी वजह तो तुहानू सवाब भी पहुंचेगा। अल्लाहु अकबर अल्लाह। मुसनद अहमद की रवायत, ए नहीं कि एवं जनाब सवाब नहीं पहुंचता, पहुंच दे। अल्लाहु अकबर अल्लाह। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फरमाया कायनात दे लोगो, अल्लाह ताला ने ना एक अपने बंदे दा दर्जा बुलंद कीते, एदा दर्जा बुलंद होए, कबर दे अंदर इनू सुकून मिले, कबर दे अंदर रोशनियां मिलियां ने, ते ए बंदा आंदा अल्लाह ये की मामला बनिया, कल ते मेरी हालत इंज दी है, अज हालत किंज दी बन गई। अल्लाह ताला फरमांदे ने मेरा बंदा तेरी औलाद ने नेक अमल कीते, उस नेक अमल दी वजह तो तेरे दराजात। अल्लाहु अकबर अल्लाह। एक और वाकिया सुनना जरा, एक बच्चा है ना पैदा गोण तो पहले एदा बाप दुनिया तो चला गया है, दुनिया तो पर्दा फरमा गया है। अल्लाहु अकबर। ए बच्चा जनाब चलन दे काबल गोया, तुरन फिरन दे काबल गोया, बोलन दे काबल गोया, एदी मां ने इस बच्चे दा बाजू पकड़िया, मस्जिद दे अंदर लैके गई है ना, इमाम साहब दे सामने बिठा दिता और अर्ज कीती, इमाम जी मेरे बच्चे नो कुरान पढ़गाइए, मेरे बच्चे नो नबी दा फरमान पढ़गाइए। अल्लाहु अकबर अल्लाह। कारी साहिब ने फरमाया
पढ़ो बेटा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह पढ़िए, अलिफ बा दी तख्ती पढ़नी शुरू की थी ना, अल्लाहु अकबर। इधर बच्चा लब हिला रहे है, होंठ हिला रहे है, उधर अल्लाह इदे दराजात बुलंद फरमा रहे है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ए बंदा भी आंदे अल्लाह आसानियां पैदा कर दितिया, अल्लाह फरमा दे ने मेरा बंदा तेरे दुनिया ते जनाब आन तो बाद तेरे घर के अंदर बेटा पैदा होया है ना, अज ए बेटा मेरा कुरान पढ़ रहा है ना, अज ए बेटा मेरा नाम ले रहा है ना। असी तेरे बेटे दे कुरान पढ़न की वजह तो तेनू आसानियां पैदा कर दितिया ने। अल्लाह अकबर। इसाले सवाब पहुंचा दिता है ना। अल्लाह अकबर। एक वाकया और तेरी नजर करना चाहना है। सऊदी अरब है ना, सऊदी अरब का शहर अर-रियाद शहर ना, इस शहर का वाकया इना। अल्लाह अकबर। अल्लाह एक बच्चा पैदा होया इना, पैदा होने तो बाद हले बचपन अंदर बाप दुनिया तो चला गया, ए बच्चा यतीम हो गया। जान दियो ना यतीमी दर्द क्या होया कर देना, ए बच्चा जनाबे वाला यतीमी दी गालत अंदर ना, मां ने लोगां दे घरां दे अंदर कम काज करके अपने बच्चे नु पढ़ाया, अपने बच्चे नु लिखाया। अल्लाह अकबर। बच्चा बड़ा हो गया, जवान हो गया, अच्छी जॉब मिल गई है ना, अच्छी नौकरी मिल गई है ना, अच्छी सैलरी लग गई है ना, तनख्वाह मिली है ना, इरादा बना लिया इदी अंदर 300 रियाल अपनी मां दी खिदमत अंदर गाजर करया करने, हर महीने दे अंदर अपनी मां दी खिदमत करया करनी है। किते ए ना होए मेरी मां नु किसे चीज दी जरूरत होए ना, मेरी मां मेरे तो शर्मांदियां मांग ना सके मेरे कोलो जनाब। अल्लाह अकबर। सवाल ना कर सके, 300 रियाल देना शुरू कर दिता है ना। अल्लाह अकबर। वक्त गुजरता जा रहा है, गुजरदियां गुजरदियां हुण जनाब मां भी दुनिया तो चली गई है ना, मां भी दुनिया तो चली गई। इरादा कर लिया ये जड़ा 300 रियाल मैं अपनी मां दी खिदमत अंदर हाजिर करया करदा। सुनना नौजवानो, ये अपनी जात ते खर्च नहीं करना, आलमे दीन दे नाल मशवरा कीता, मैनू मशवरा दोना, मैं कोई अपनी वालदा वास्ते नेकियां करना चाहना। आलमे दीन ने मशवरा दिता इंज करो ना, ये जड़ा 300 रियाल ना हर महीने अपनी मां वास्ते पानी दा इंतजाम कर दिया करो, पानी दा इंतजाम करवा दिया करो। अल्लाह अकबर। ये जड़ा बंदा नौजवान ना, अल्लाह अकबर, कदी इस इलाके दे अंदर, कदी किसे इलाके दे अंदर, कदी किसे इलाके दे अंदर जनाबे वाला ये पानी दा इंतजाम करवांदा पिया है ना, किते जनाब मस्जिद के अंदर वाटर सेट लगवा के दे रहे है, फिल्टर का इंतजाम कर रहे है, मिठे पानी का इंतजाम करता पिया है। कर दिया कर दिया हर जगह ते जनाब पानी का सिलसिला शुरू हो गया है ना। मां नू नेकियां पहुंच दिया पईयां ने, मां नू इसाले सवाब पहुंचता पिया, इंज दिया नेकियां करिया कर। ओए कुल साते का कोई फायदा नहीं, तीजे दसवें का कोई फायदा नहीं, इंज दियां नेकियां कर नौजवाना, इंज दियां नेकियां कर जिदा फायदा भी होएगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने वक्त गुजरिया ना, इनू भी एक बेटा अता कर दिता है ना, ये बेटा जनाब हुण बड़ा गुंदा पिया है ना। अल्लाह अकबर। स्कूल दे अंदर दाखिल करवाया, स्कूल दे अंदर दाखिल होया ना, समझदार होया, वेंदा की है ना मेरा अगो
अपनी अम्मी वास्ते इन्नियां नेकियां करदा पिया है ना, अपनी अम्मी दे नाल इतना प्यार करदा पिया है ना। अल्लाहु अकबर। हर पिंड अंदर, हर गांव दे अंदर, हर शहर अंदर नलके लगवांदा पिया, कुएं कदवांदा पिया, फिल्टर लगवांदा पिया। अल्लाहु अकबर। मेरे अब्बू दी अम्मी ते दुनिया तो चली गई है, मेरा ते अब्बू जिंदा है ना, मैं क्यों ना अपने अब्बू वास्ते नेकियां करा। अल्लाहु अकबर। बाप अपनी मां वास्ते नेकियां करदा पिया है, ए बेटा है, एदे दिल अंदर ख्याल आया मैं अपने अब्बू दे नाल क्यों ना नेकी करा। महल्ले दी मस्जिद दे अंदर मिठे पानी दी जरूरत पै गई है ना, फिल्टर दी जरूरत पै गई है ना। अल्लाहु अकबर। ऐलान गोया, कौन जेड़ा फिल्टर लगवा के देगा। ए नौजवान खड़ा गोया, मैं लगवा दवांगा। फिल्टर लग गया, हुण ए नौजवान दा वालद एक दिन नमाज पढ़न वास्ते आया। अल्लाहु अकबर। परेशान हो गया, दाएं बाएं हर जगह ते फिल्टर लगवा दिता। ओए कोई अपने महल्ले दी मस्जिद अंदर नहीं लगवा सकिया। अल्लाहु अकबर। इरादा बनाया, इमाम साहब नु पूछना किन्ने लगवाया, उन्हों पैसे दे देना ताकि एदा भी अजर मेरी मां नु पहुंचदा जाए। अल्लाहु अकबर। इमाम साहब दी खिदमत अंदर हाजर होया, पूछया किन्ने लगवाया। इमाम साहब फरमा देने तुहाडे बेटे ने लगवाया। हैरान ते परेशान हो गया, मेरे बेटे ने लगवाया। कहंदा की है, इमाम जी किंज दियां गल्लां करदे पे हो ना, मेरा बेटा एफ एस सी दा स्टूडेंट ना, कमांदा नहीं, बिजनेसमैन नहीं, ओ किंज लगवा सकदा है ना। नाना ए दसो लगवाया किन्ने। इमाम साहब फरमांदे ने तुहाडे बेटे ने लगवाया। अल्लाहु अकबर। अल्लाह इंज करके खुशी खुशी दे नाल अपने घर अंदर आया, आके पुछया, हां भई बेटा ए जनाब ने की वाला अमल तू कीता ते किंज कीता है ना। बेटा दे अबू जान इंज करके पहली दूसरी क्लास तो लैके जेड़ा तुसी मनु जेब खर्चा देंदे हो ना, स्कूल खर्चा देंदे हो ना, सुनना जरा, ओए पैसे कमाण वाले आ, ओए बड़िया बड़िया तनखावां लैण वाले आ। अल्लाहु अकबर। अबू जान जेड़ा स्कूल खर्चा मैनू तुसी देंदे हो ना, मैं खर्चिया नहीं सी करदा, जोड़ लिया करदा। अल्लाहु अकबर। जोड़ दिया जोड़ दिया, आज ऐलान होया है ना, मैं फिल्टर लगवा दिता है ना। और लगवाया क्यों, बच्चे दा जवाब सुनना। बच्चा आंदा है, अबू जान तुसी अपनी अम्मी वास्ते ए साले सवाब दा काम कर दियो ना, अपनी मां फौत होई दे नाल इन्ना प्यार कर दियो ना। मेरे दिल अंदर ख्याल आया, मेरा अबू अपनी मां फौत होई दे नाल इन्ना प्यार कर दे ना, मेरा ते अबू जिंदा है ना, मैं क्यों ना अपने अबू दे नाल प्यार करा, अपने अबू दे नाल नेकियां करा, अपने अबू दे नाल साले सवाब करा। अल्लाहु अकबर। है जे तरीका ए साले सवाब दा, है जे तरीका ए साले सवाब करन दा। मेरे पैगंबर दा एक फरमान सुनना, इंज मेरे पाक पैगंबर दे कोल एक सहाबी हाजर होया, अल्लाह दे नबी जी अम्मी भी दुनिया तो चली गई, बाप भी दुनिया तो चला गया, दुआए कर जिन्ना दे मापे चले गए ने अल्लाह जन्नत अता फरमाए, और जिन्ना दे मापे दुनिया ते जिंदा ने अल्लाह खिदमत करन दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाहु अकबर। अल्लाह अल्लाह दे पाक पैगंबर जी मैं नेकी करना चाहना, मैनू दसो ना मैं नेकी किंज दी करा। सोनिया मेरा एक बाग है ना। अल्लाह दे पाक पैगंबर जी वो बाग मैनू बड़ा प्यारा है ना, वो बाग दे नाल पड़ियां मैनू मुहब्बत ने, वो बाग दे नाल गुजर बसर गुंदा पिया है ना। अल्लाह
अल्लाह दे पाक पैगंबर ने फरमाया सब तो प्यारी चीज अपने वालदैन वास्ते सदका जारिया कर दे साले सवाब कर दे। अल्लाह दे नबी जी बाग बड़ा प्यारा है मगर बाग तो ज्यादा वालदैन प्यारे ने। बाग तो ज्यादा और ना इंज किया कर दौलत प्यारी है मैनू जनाब प्राप्ति प्यारी है इंज ना किया कर सहाबा दा ईमान के दौलत तो ज्यादा प्यारी चीज केड़ी है वालदैन है। और नौजवानों नु पैगाम देना चाहना अगर वालदैन दुनिया तो चले गए ने ना नेकियां कर अपने वालदैन वास्ते नेकियां कर नमाज पढ़ सवाब पहुंचेगा कुरान पढ़ सवाब पहुंचेगा रोजा रख सवाब पहुंचेगा हज कर सवाब पहुंचेगा जकात दे सवाब पहुंचेगा कोई भी नेक अमल कर औ वाला दिन सालिहिन यदउ लहु। फरमाया औलाद कोई भी नेकी दा अमल करे अल्लाह वालदैन दियां कबरां दे अंदर इसाले सवाब पहुंचा देंदे दराजात बुलंद कर देंदे। और फरमाया यदउ लहु फरमाया अपने वालदैन वास्ते दुआ करिया कर। की करिया कर दुआ दुआ इंज करिया कर अल्लाह मेरा वाल मेरे वालदैन दुनिया तो चले गए ने अल्लाहुम्मा रब्बिरहमहुमा पढ़िए अल्लाहुम्मा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बा यानी शगीरा रब्बिक फिरली वाली वाली दिया वाली मुमिनीना यौम यकूमुल हिसाब। तू दुनिया ते अपने वालदैन वास्ते दुआ करेगा कबर दे अंदर कबर नो रोशन मेरा मालक कर देगा। वालदैन दे नाल इंज दियां नेकियां करिया करो अल्लाहु अकबर अल्लाह फिर इंज क्यों ना कह लिए मां बाप ने जन्नत दोवे ए पाक नबी फरमागे। फिर कहो सुभान मां बाप ने जन्नत दोवे ए पाक नबी फरमागे खिदमत की थी जिन्ना जन्नता ओ पागे। मां बाप ने जन्नत दोवे ए पाक नबी फरमागे जिंदिया नाल वफावा कर ले जिंदिया नाल वफावा कर ले मरन तो बाद दुआवा कर ले अल्लाह रहमत इना दोवा ते कर दे रो के अर्ज सदावा कर ले शाहिद सो हथ रसा इको गल मुका दे मां बाप ने जन्नत दोवे ए पाक नबी फरमागे। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातु सलाम ने इरशाद फरमाया ए तीन अमल ऐसे ने कि जिन्ना दी वजह तो कबर दे अंदर सवाब पहुंचदा है। पहले नंबर ते रिपीट करन लगा पहले नंबर ते अपने हाथ दे नाल सदका करदा रहा जिंदगी दे अंदर की करदा रहा सदका। दूसरे नंबर ते कुरान पढ़दा रहा नबी दा फरमान पढ़दा रहा फिर आगे पढ़ांदा रहा फरमाया सदका जारिया बन जाएगा इसाले सवाब होएगा। तीसरे नंबर ते फरमाया पीछे जड़ी औलाद छोड़ के आया है ना नेक छोड़ के आया तरबियत नेक करके आया हुण औलाद कोई भी नेक अमल करेगी वालदैन नु की पहुंचेगा इशाले सवाब पहुंचेगा। औलाद कोई भी नेक अमल करे वालदैन वास्ते सदका जारिया है। चौथे नंबर ते फरमाया जेड़ा बंदा अगले हुण मुश्तरका यानी कि इशाले सवाब दा अंदाज फरमाया अगर तुहाडा कोई प्यारा फौत हो गया है ना ओदा कर्जा अदा कर दिता जाए उन्हों इशाले सवाब पहुंच जाएगा।
कर्जा मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया शहीद नु भी माफ नहीं माफ फरमाया जिदो कोई तुहाडा प्यारा दुनिया तो जाए ना पहले नंबर ते सब तो पहले उदा कर्जा उतारिया करो उदी वजह फरमाया अगर कर्जा नहीं उतारोगे उदा मामला जन्नत और जहन्नम दे दरमियान होएगा। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इस्लाम दे पहल अंदर अव्वल वक्त अंदर मेरे पाक पैगंबर उस बंदे दा जनाजा नहीं पढ़ाया करदे जेड़ा मकरूज फौत होया करदा जेड़ा कर्जा अगर कोई उदा अदा नहीं करन वाला मेरे पैगंबर फरमांदे ने सहाबा आप ही इहदा जनाजा पढ़ा लो और फिर आसानियां पैदा होइया फतूहातां होइया। मेरे पैगंबर अपनी जेब चो अदा करके जनाजा पढ़ा दिया कर दे। पांचवें नंबर ते नमाज़े जनाजा पढ़न दे नाल भी मैयत नूं इशाले सवाब पहुंचदा है। छठे नंबर ते मैयत दी वसीयत नूं नीयत नूं पूरा करिया भी इशाले सवाब पहुंचदा। वसीयत क्या है? वसीयत पूरे माल अंदरों बाप अपनी औलाद नूं तीसरे हिस्से दी वसीयत कर सकदा है। यानी मिसाल दे तौर अगर बंदा 30 लाख पिछे छोड़ के गया है ना 10 लाख दा यानी कि अपने बेटियां नूं वसीयत कर सकदे कि ए जिहड़ा 10 लाख है ना ए तुसी अल्लाह दे रस्ते अंदर कुर्बान करने और वसीयत करिया करो अपनी औलादा नूं एदा हक अल्लाह ताला ने तुहानूं दित्ते और मेरे पैगंबर ने तुहानूं हक दित्ते वसीयत करो। सातवें नंबर ते फरमाया जड़ी औलाद पिछो विरासत जड़ी है ना विरासत तरका इनू ईमानदारी दे नाल कुरान और हदीस दे मुताबक तकसीम कर दिए अल्लाह एदा भी सवाब वालदैन नू पहुंचा देना। यानी कि भाई भाई दा हक ना खाए भाई बहन दा हक ना खाए। आज ते माशाल्लाह चल ये रहा है ना भैणा दा हक जब्त कर लिया गया है। याद रखी अगर विरासत पूरी जनाब शरीयत दे मुताबक तकसीम नहीं करेगा तेरा बाप ते बरी हो गया तेनू कह के तेरी मां ते बरी हो गई मगर तू अपने रब दा भी मुजरम है और अपने वालदैन दा मुजरम भी ठहराया जाएगा। और यारो अगर इंज दा कोई मामला है ना तो फिर अपनी जिंदगी अंदर ही मामला ठीक कर लो आसान कर लो। विरासत नूं शरीयत दे मुताबक तकसीम करना वालदैन वास्ते इसाले सवाब है। नौवें नंबर ते फरमाया जेड़ा बंदा ना यानी के अपने वालदैन दा नजर मनिए नजर क्या है शरीयत दे मुताबक अल्लाह मेरे बेटे नूं सेहत दे दे अल्लाह मेरे औलाद नूं फुला जनाब अच्छी नौकरी दे दे मैं इतने रोजे रखांगी या रखां वालद ने कर ली या वालदा ने। फरमाया औलाद अगर नजर पूरी करेगा औलाद अगर नजर पूरी करेगी वालदैन वास्ते इसाले सवाब है। दसवें नंबर ते फरमाया अपने वालदैन वास्ते हज करना हज तो मुराद वालदैन ने नजर मन्नी है किसे मजबूरी दी तहत नहीं हो सकिया हज या इस्तेतात है हज नहीं हो सकिया पहले इस दुनिया तो चला गया। फरमाया औलाद हज करेगी अल्लाह सवाब वालदैन नो अता कर देगा। एक औरत मेरे पाक पैगंबर दे कोल आई आके अर्ज की सोनिया मेरी मां दुनिया तो चली गई मगर हज दी नजर मननी है मैं क्या करा। फरमाया मेरी सहाबिया हज तू कर नजर तू पूरी कर अल्लाह तेरी मां नु इसाले सवाब पहुंचा देगा। आखिरी मसला आखिरी अमल फरमाया वल्लज़ीना जाउ मिन बादिहिम यकूलूना रब्बना अग्फिर लना वाली इख्वानिना अल्लज़ीना सबकूना बिल ईमान। फरमाया आखिरी अमल बात खत्म होने लगी फरमाया जेड़ा बंदा ना दुनिया ते रहंदियां अपने फौत होने वालियां वास्ते दुआए मगफरत कर दे अल्लाह मेरा बाप दुनिया तो चला गया अल्लाह मेरी माँ दुनिया तो चली गई अल्लाह इन्हां नूं
अल्लाह अपनी रहमत दे नाल जन्नत अता फरमा दे। अपने रिश्तेदारां वास्ते दुआ कर रहे, अपने अजीजो कार वास्ते दुआ कर रहे। फरमाया एदा दुआ करना, वकाल रब्बुकुम उदउनी, मेरे को सवाल करना इन्ना चंगा लगी है। ये दुनिया ते बैठ के दुआ कर रहे हैं, असी इहदे वालिदैन दे दराजात कबर दे अंदर बुलंद फरमा रहे हैं। ये इशाले सवाब दा अंदाज है, इशाले सवाब दा तरीका है। मेरे भाई ये 10-11 तरीके तुहाडी नजर कीते ने, अगर इन्हां तो हट के कुरान और नबी दे फरमान दा खुलासा है, अगर इन्हां तो हट के जो आज साढ़े माशरे अंदर अंदाज हो रहे है, शुरू अंदर नाम भी लिया है, अगर ए तरीके ने इशाले सवाब हो सकता नहीं हो सकता। कुरान और हदीस के मुताबिक अगर इशाले सवाब का अंदाज होएगा तो रब्बे काबा की कसम है, वालदैन नु भी सवाब पहुंचेगा, बहन भाइयों नु भी सवाब पहुंचेगा। अगर शरीयत तो हट के इशाले सवाब का अंदाज होएगा तो इशाले सवाब पहुंच सकता नहीं पहुंच सकता। मेरे भाई ताई ते फिर आ मन ले कुरान दा कहना, जे तू जन्नत च घर लेना और छड़ रिस्मो रवाज तमामी, कर कबूल नबी दी गुलामी, तेनू होरा भी देन सलामी, तू पाल सुन्नत वाला गहना। अगर सुन्नत ते अमल करेगा, कुरान ते अमल करेगा, तेरे वालदैन दी जनाब कबर ठंडी हो जाएगी, जन्नत दे अंदर आला मुकाम बन जाएगा। अगर शरीयत ते अमल नहीं करेगा तू रब दी अदालत अंदर मुजरम बन जाएगा। अल्लाह दे हुजूर दुआ है, अल्लाह ताला सानू सही मानिया दे नाल इशाले सवाब करन दी तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।